بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال عز وجل في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کی لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے، اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. الحمدللہ، ہم تمام یہی اس ہفتے واری درس کے لیے جمع ہوئے ہیں. انشاءاللہ عزیز، اس مختصر سے وقت میں میں آپ تمام کے سامنے جو ہے ایک سیرت پر مبنی جو ہے واقعہ رکھوں گا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آگے بھی ہم یہ سیرت کا ایک سلسلہ جاری رکھیں گے، جس میں انشاءاللہ ہم لوگ جو ہے اشرائے مبشرہ، مطلب وہ لوگ جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے بشارت ملی جنت کی، یا عام زبان میں جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم راضی تھے اور ان کو جنت کی بشارت بھی ملی، یاد رکھیں. اب ظاہر سی بات ہے، جب اشرہ مبشرہ کی ہم بات کر رہے ہیں، وہ 10 خوش نصیب لوگ جن کو دنیا میں بشارت دے دی گئی. اشرہ مطلب 10 مبشرہ جن کو بشارت دے دی گئی، مطلب جنت کی بشارت دے دی گئی. وہ 10 لوگ، وہ 10 شخصیتیں، ظاہر سی باتیں بڑی اہم شخصیتیں ہوں گی. اسی کڑی میں، اسی سلسلے میں، ان 10 شخصیتوں میں آج جس شخصیت کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کروں گا، وہ شخصیت ہوں گی انشاءاللہ طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ. تو آج انشاءاللہ العزیز میں آپ تمام کے سامنے طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ، یہ صحابی کی سیرت کے بارے میں کچھ باتیں رکھوں گا. یہ ان صحابہ میں سے ایک صحابی ہے جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی دنیا میں ہی جنتی ہونے کی بشارت مل گئی. یہ صحابی اشرائے مبشرہ میں سے ایک ہے. آئیے طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ کی سیرت سے مختصر سی کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ظاہر سی بات ہے، ان اصحاب کی زندگی پڑھنا سمجھنا ہمارے لیے جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. ویسے بھی آج کل کا دور فالوورشپ کا دور ہے، لوگ کسی کو دیکھ کر چلنا چاہتے ہیں. یہ وہ بہترین شخصیتیں دنیا میں جو گزری، جن کو دیکھ کر مجھے اور آپ کو چلنا چاہیے، یاد رکھیے، کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا میں رہتے ہوئے اپنے مقصد کو پا لیا تھا، اپنے نبی کے زمانے جنت کی بشارت سن لی تھی، مطلب جو مقصد ہے دنیا میں رہ کر رب کو راضی کرنا وہ کر چکے تھے. تو ظاہر سی بات ہے ان کی زندگیوں کو پڑھنا ضروری ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے، ایک چھوٹے سے لیکچر میں، ایک درس میں یہ تمام چیزوں کا ایک ساتھ ختم ہونا ناممکن ہوتا ہے، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ زندگی کے حالات میں آپ کے سامنے مختصر سے انداز سے رکھنے کی کوشش کروں گا. مقصد یہ ہوں گا کہ ان حالات کو آپ دیکھیں اور ان کی زندگی کو ہم دیکھیں اور اپنے آپ پہ اس کو لاگو کریں، اور ہم بھی اللہ تعالیٰ کو دنیا میں راضی کرنے والے بن جائے، مطلب ہم جب دنیا سے جائے تو ہمارا رب ہم سے راضی ہو چکا ہو، یاد رکھیے. تو آئیے اسی کڑی میں، ایک کڑی میں آپ کے سامنے جوڑتا ہوں آج انشاءاللہ العزیز طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ، ان کی سیرت پر چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی جو ہے کوشش کروں گا، یاد رکھیں. سب سے پہلی چیز، جو آپ کا نام ہے وہ ہے طلحہ بن عبیداللہ بن عثمان القریشی التیمی یا التمیمی، ٹھیک ہے. تو آپ بنو تمیم قبیلے سے تعلق رکھتے تھے، یہ وہی قبیلہ تھا جس سے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی تعلق رکھتے تھے، یاد رکھیے. تو آپ کا نام جو ہے طلحہ بن عبیداللہ تھا، ٹھیک ہے. آپ کے والد کا نام جو ہے عبیداللہ بن عثمان تھا، یاد رکھیں، لیکن آپ کے والد ایمان نہیں لائے تھے، یاد رکھیں. آپ کی والدہ کے تعلق سے جو باتیں ہمیں ملتی ہیں کہ آپ کی والدہ جو ہے بعد کے مرحلے میں ایمان لے آئی تھی، اور ان کا نام جو ہے صحابہ بنت عبداللہ ان کا جو ہے نام تھا، اور یہ بشرف اسلام ہوئی اور انہوں نے جو ہے لمبی حیات پائی، اور غالباً عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کے دور میں ان کا جو ہے انتقال ہوا، ٹھیک ہے. تو یہ آپ کی والدہ تھی، تو والد ایمان نہیں لائے، والدہ نے ایمان لایا، یاد رکھیں.
आपके नाम के अलावा जो है आपकी कुनियत जो थी, आपको अबू मोहम्मद कहा जाता था। आपके एक बेटे की वजह से आपकी कुनियत थी अबू मोहम्मद, याद रखें। इसी तरह आपके लकब के ताल्लुक से जो बातें हैं मिलती हैं, तो आपके 3 से 4 लकब बड़े मशहूर हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद दिए हुए, याद रखिए। तो ये खास बात है इन सहाबी की कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लकब दिया। पहला लकब तो आपका जो मशहूर और मारूफ है वो ये तल्हा अल खैर, ये लकब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। दूसरा लकब जो है तल्हा अल जवाद, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिया था। किन मौकों पे दिया था इंशाल्लाह मैं बाद में रखूंगा। उसके बाद एक और लकब आपको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दिया था, तल्हा अल फयाज, मतलब बहुत खर्च करने वाला। इसी तरह एक लकब जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया था, या एक टाइटल या एक जिसको कहेंगे खुश नसीबी की बात थी, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सवाल किया और कहा, क्या तुम में से कोई शख्स जिंदा शहीद को देखना चाहता है? वैसे शहीद जब कोई इंसान होता है तो जिंदा नहीं रहता, तो कहा जिंदा शहीद को देखना चाहता है? तो लोगों ने कहा, तो आपने कहा फिर तलहा को देख ले, तलहा जिंदा शहीद है। अब आपको जिंदा शहीद क्यों कहा गया, फयाज, जवाद और खैर क्यों कहा गया, इंशाल्लाह आगे आने वाली रिवायतों में मैं ये तफसीलात इंशाल्लाह रखूंगा। लेकिन ये आपके अलकाब थे जिनसे आप पुकारे गए, तलहा अल जवाद, तलहा अल खैर, तलहा अल फयाज या जिंदा शहीद के नाम से आप पुकारे जाते थे, याद रखें। इसी तरह जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आपका खानदान 6 पुश्त पीछे जाकर मिल जाता था, मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपका खानदान अगर 6 जनरेशन बैक जाए तो दोनों का एक था, याद रखिए, मिल जाता था, याद रखिए। इसी तरह जो है तलहा बिन उबैदुल्ला रजी अल्लाह ये उन लोगों में से थे जो मक्के में चंद लोग थे जो पढ़ना और लिखना दोनों जानते थे, ये पढ़ना भी जानते थे और लिखना भी जानते थे, याद रखिए। गोया दौरे जहालत में बहुत कम लोग, जिनको रिवायत माता 17, 20, 25, 50, बहुत कम लोग, मतलब जो भी गिनती थी, कम लोग पढ़ना लिखना जानते थे, ये उनमें से एक थे जो पढ़ना भी जानते थे और लिखना भी जानते थे, याद रखिए। इसी तरह जो है पेशे से आप ताजिर थे, काफी मतलब जवानी के आलम में आपने तिजारत को इख्तियार कर लिया था, बहुत यंग एज में 15 या 16 या उससे पहले, शायद आप उससे पहले भी तिजारत करते थे, मतलब बहुत कम उम्र में आपने तिजारत का पेशा इख्तियार कर लिया था, याद रखिए। बल्कि रिवायतों में तो यहाँ तक लिखा लोगों ने कि 15 साल की उम्र में आप ईमान ले आए, 15 ईयर्स के उम्र में ईमान लाए, तो जाहिर सी बात है 15 साल में ईमान लाए तो बहुत ही कम उम्र हो रही, मतलब वो ताजिर पेशा, मतलब पहले से तिजारत को इख्तियार कर चुके थे, याद रखिए, ठीक। इसी तरह जो है अपनी जवानी में शाम का सफर किया, अपनी जवानी में इराक का सफर किया, अपनी जवानी में यमन का सफर किया, ये तमाम सफर आपने तिजारत की गर्ज से किए थे, मतलब ये इसलिए किए थे कि आप बिजनेस करें, तिजारत करें, इस गर्ज से आपने ये सफर जो अपनी जिंदगी में इब्तदाई दौर में किए थे। इसी तरह आपकी खसूसियत में से खसूसियत जो मेरी रिवायतों में मिलती है, वो आप अच्छे खतीब थे और एक अच्छे मुकर्रर थे, मतलब एक अच्छे जिसको कहेंगे खुतबा देने वाले या एक अच्छे स्पीकर थे, ये आपकी खसूसियतें रिवायतों के अंदर मिलती है, याद रखिए। इसी तरह आपके ताल्लुक से जो बातें मिलती है वो ये है कि आपने जिंदगी के मुख्तलिफ दौर में कुल मिलाकर 7 या 8 निकाह किए, इसमें इख्तलाफ है, मतलब 7 या 8 निकाह किए जिंदगी के पूरे दौर में, जैसा कि निकाह किया, बीवी का इंतकाल हो गया तो फिर निकाह कर लिया, फिर इंतकाल हो गया, तलाक दी तो फिर निकाह कर लिया, तो ऐसा कुल मिला के रिवायतों में जो बात मिलती है, और हो सकता है ये दौरे जहालत के भी हो और ये सब मिला के हो, वल्लाहु आलम। तो बहरहाल कुल मिला के 7 या 8 निकाह का तस्करा हमें मिलता है जो अपनी औरतों से किया। आपके ताल्लुक से जो बातें हमें मिलती है कि आपको 11 या कुछ रिवायतों में 13 या 14 लड़के थे औलादों में, और इसी तरह जो है 4 या उससे ज़ायद लड़कियाँ थी, तो गोया 15 या उससे ज़ायद औलादे आपको थी, या 14 या उससे ज़ायद आपको औलादे, याद रखिए, ये इतनी बीवियों से बहरहाल हुई, याद रखिए। इसी तरह आपके हुलिये के ताल्लुक से जो बातें हमें मिलती है, बहुत मुख्तसर रख रहा हूँ, आपके हुलिये के ताल्लुक से जो बातें मिलती है, आपका रंग गंदुमी था, गंदुमी मतलब वीटिश जिसको बोलते हैं, गेहूं जैसा होता है, ठीक है, मतलब बहुत गोरा भी नहीं और बहुत काला भी नहीं, ठीक। इसी तरह जो है कद दरमियाना था, बहुत हाइटेड भी नहीं थे, बहुत ज़्यादा पस्ता कद भी नहीं थे, दरमियाना था। नाक बारीक और बहुत खूबसूरत थी, रिवायतों में आता है। इसी तरह जो है दाढ़ी बहुत घनी थी, और रिवायतों में आता है कि आपके इंतकाल तक आपके दाढ़ी से आपकी उम्र का पता नहीं चलता था, मतलब आपकी वफात तक, मौत तक दाढ़ी काली की काली ही थी, याद रखिए। जिससे एक शुबा होता था लोगों को कि आप बूढ़े हुए ही नहीं, मतलब काफ़ी ओल्ड एज हो गई थी लेकिन सफ़ेदी दाढ़ी में नहीं आती, तो घनी दाढ़ी थी, सफ़ेदी बिल्कुल नहीं थी दाढ़ी के अंदर, और उसी उम्र में इंतकाल हुआ। हालांकि आप 63 ईयर्स की उम्र में एज में इंतकाल कर गए, लेकिन 63 ईयर्स तक भी दाढ़ी में वैसी सफ़ेदी नहीं आई थी जैसी सफ़ेदी बूढ़े लोगों को आ जाती है, जिससे आपकी उम्र का पता नहीं चलता था कि आप कितने एजड हैं, लेकिन 63 ईयर्स में वफात पाई, लेकिन दाढ़ी बहुत ज़्यादा सफ़ेद नहीं थी, घनी थी और
काली थी, याद रखिए, जो आपकी होलिये के ताल्लुक से, अपियरेंस जिसको बोलते हैं, उसके ताल्लुक से जो बातें हमको रिवायतों में मिलती है। इसी तरह आपके ताल्लुक से जो बातें हमें और मिलती है वो ये है कि ये उन खुशनसीब लोगों में से जिसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जबानी बशारा जिंदगी मिली जन्नत की। इसी तरह जो है इस्लाम कबूल करने वालों में ये सबकत ले जाने वालों में थे और इनके ही कौल के मुताबिक ये आठवें थे जब ईमान लेकर आए थे। मतलब दुनिया में इस्लाम जब आया तो इस्लाम को एक्सेप्ट करने वाले लोगों में से इनका मुकाम 8th था, आठवें थे। ठीक है, इसी तरह ये उन पांच लोगों में से एक थे जो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह की दावत पर दूसरे ही दिन ईमान लेकर आए थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अबू बकर सिद्दीक आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया मैं नबी बन गया हूँ, मेरे साथ यही वाकया हुआ है। सबसे पहली खातून, सबसे पहला इंसान जो अल्लाह के रसूल पर ईमान लाया वो थी खदीजा रजी अल्लाह अन्हा, जो आपकी बीवी थी। उसके बाद जो इंसान ईमान लेकर आया रिवायतों में आता है वो वरक़ा बिन नौफल थे, लेकिन उसमें इख्तिलाफ है। उसके बाद पता चलता है कि अबू बकर सिद्दीक ईमान लाए। अबू बकर सिद्दीक ने जो ही इस मिशन और इस ईमान की बात को सुना, आप गए और दूसरे दिन लौट कर आए और पांच लोगों को साथ लाए थे। उन पांच में से ये एक है, तो उन पांच में से ये एक है। मुकाम के एतबार से ये खुद कहते मैं आठवां था, मतलब आठवां इंसान था जो ईमान लाया। पांच में से हूं जिसको अबू बकर ईमान की दावत जिसने दी और मैंने उस दावत को कबूल किया। मतलब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ने जो पहले ही दिन सीख कर गए ईमान के बारे में, गए और जाकर बताया, बताकर जब वापस आए तो पांच लोग आप पर ईमान लाए थे। उन पांच में से एक जो है तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु भी थे, याद रखिए। ठीक है, तो ये अबू बकर सिद्दीक के जरिए ईमान लाने वाले पांच में से एक थे। इसी तरह इन हजरात में से जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी, और या इन हजरात में से जिनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी थे जब आपका इंतकाल हुआ। मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश थे आपसे, याद रखिए, और तब तक खुश थे, आखिर जमाने तक आपसे खुश थे, आपके काम से, आपकी इबादत, आपकी रियाजत, आपकी सदकात और खैरात, आपके दीन के तालुक से, खिदमत से आप खुश थे। ये उन छह लोगों में से एक है जिनसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से गए जब राजी थे, याद रखिए। ठीक है, इसी तरह जो है आपकी पैदाइश के तालुक से बात मिलती हुई है कि आप 62 नबी से जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिसको हम कहेंगे नबी बनने से जो है 20 साल पहले, अंदाजन 15 साल किसी ने लिखा, 25 साल किसी ने लिखा, चूँकि जाहिर सी बात है मैं इससे पहले कई बार ये बातें रख चुका हूँ। ये वो दौर और ज़माना था जब चीज़ें जो है रिकॉर्ड नहीं होती थी, बच्चे पैदा होते तो कोई बर्थ सर्टिफिकेट्स इशू नहीं होते थे, लिहाजा लोग बातों कैसे याद रखते थे। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस साल पैदा हुए, तो बोले आम अल फील वाले साल पैदा हुए, हाथी वालों का साल पैदा हुए, तो लोग ऐसे ही याद रखते थे। आप और मैं इस चीज़ को समझते और जानते हैं। बहुत सारे लोग, अगर आपके दादा वगैरह नाना इस उम्र के लोग जो 60s या 70s+ है, वो लोग अगर हया तो आप उनसे पूछिए तो बहुत सारी बार अगर वो ऐसे इलाकों में ना पैदा हुए जो उस ज़माने में शहर ना थे, तो वो भी अंदाजे से ही बोलेंगे कि पहली जंगी आज़ादी के वक्त मैं पैदा हुआ था, तुम्हारे फुलां जो है मेरा भाई वो दूसरी जंगी आज़ादी के वक्त पैदा हुआ था, फुलां मेरी बहन जर्मनी ने जब फला, मतलब चीज़ों को इवेंट से याद रखते थे लोग। फिर उस इवेंट तक जाना पड़ता था कि वाकया कब हुआ था, तो पता चलता उम्र ये। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से आता है कि आपकी पैदाइश आमल फील में हुई थी, हाथी वाले साल, तो लोग ऐसे ही याद रखते थे चीज़ों। तो बहुत सारी राय है, कोई बोलता 20 साल, को बोलते 15 साल, को बोलते 25 साल पहले पैदा हुई थी। अब उस हिसाब से जब ईमान लेकर आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो नबूवत से बोल रहा हूँ, अल्लाह के रसूल की पैदाइश से नहीं, आपकी नबूवत, आपकी नबूवत 40वें साल थी, तो गोया अगर 20 साल पहले पैदा हुए थे तो जब ईमान लाए फौरन लेकर आए तो 20 साल की उम्र में लाए थे, अगर 15 साल के तो 15 साल में लाए थे, 25 थे तो 25 साल में। तो अल्लाह आलम, बहरहाल मुख्तलिफ रवायतें इस ताल्लुक से आप कब पैदा हुए थे इस ताल्लुक से मिलती हैं। शुरुआती दौर से जैसा मैंने आपको कहा बिजनेस में लग गए थे और तिजारत आपका पेशा था काफ़ी यंग एज से, और यमन का, इराक का और शाम का सफ़र ऑलरेडी आप कर चुके थे। और मैं समझता हूँ ताजिर जो लोग होते हैं आप भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, बहुत एक्टिव होते हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज गेन कर लेते हैं। सफ़र इंसान को बहुत ज़्यादा लेसन्स देता है, टीच करता है और सिखा देता है, याद रखिए। तो बहरहाल एक ताजिर थे, एक अच्छे खतीब थे और बहुत सारे और भी खसाल बहरहाल आपके ताल्लुक से मिलते हैं। अब आइए इब्तदाई हालात आपके इस्लाम कबूल करने का, जो कहेंगे इब्तदाई हालात ज़िंदगी के, तो हमने मुख्तसर देखे इस्लाम कबूल करने का वाक़या देखते हैं। आपने इस्लाम कब कबूल किया और क्या हालात हुए? इस्लाम कबूल करने के ताल्लुक से मुस्तदरक हाकिम की एक रिवायत है और भी कुछ रिवायतें, सबको मिलाकर मैं एक मिन जुमला एक वाक़े की शक्ल आपको दे रहा हूँ कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु कैसे ईमान लाए थे, वो हम मुख्तसर हम आपके सामने रखता हूँ। तो आइए इनके ताल्लुक से ये खुद बयान करते हैं, अपने ताल्लुक से कुछ रिवायतों में खुद बयान किया और कुछ में लोगों ने बयान किया कि तलहा ने इस तरह से ईमान कबूल किया। लेकिन जो बातें हमें मिलती है मुस्तदरक
तरह हाकिम की रिवायत से वो ये है कि आप जो है बसरा नामी जो है शहर या फिर शाम का शहर, शायद बुसरा, बुसरा एक शाम का शहर भी था और एक बसरा, बहरहाल तो आप जो है बसरा नामी शहर में सफर के लिए गए थे, तिजारत के लिए गए थे, ठीक है। और जब वहां आप गए थे तो वहां एक राहिब खड़ा था, राहिब था एक क्रिश्चियन आदमी जो दुनिया को छोड़ चुका है, रहबानियत इख्तियार कर चुका था, सेलिबेसी इख्तियार कर चुका, एक राहिब खड़ा था और वो राहिब सड़क पे खड़े रह के बोल रहा था, अगर तुम में कुछ लोग मक्का के ताजिर हो तो मेरे पास आओ। तो ये कहते कि मैं भी वहां था, यंग थे, एनर्जेटिक थे, जवान थे, ये कहते कि मैं वहां खड़ा था, उसने कहा कि जल्दी जल्दी आए ताजिरों जो मक्का से हो मेरे पास आओ। ये कहते कि मैं वहां से निकला और वहां पहुंचा तो इस शख्स ने सवाल किया और पूछा, क्या तुम में वो लोग हैं जो मक्का से हैं? तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह ने जो कहा मैं मक्के से हूँ, तब उस राहिब ने कहा क्या तुम में जो है अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिर हो चुके हैं? तो इन्होंने कहा मैं नहीं जानता कोई अहमद को। तो वो शख्स बोला, वो राहिब बोला और उसने कहा कि अहमद इब्ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्दुल मुत्तलिब। तो अब तो आप समझ गए कि अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब कौन थे, ये तो समझ गए, लेकिन उस राहिब ने क्या कहा था, तुम में क्या अहमद जाहिर हुए? और हम सब जानते हैं ईसा अलैहिस्सलाम की जो बशारत जो सूरह सफ में अल्लाह ने नकल की, उसमें ईसा अलैहिस्सलाम ने मोहम्मद नहीं बल्कि अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत दी थी। ये बात हम सब जानते हैं, इस्मु अहमद का लफ्ज है, उसका नाम अहमद होगा, ये बशारत ईसा अलैहिस्सलाम दिए थे। तो ईसाइयों में ये चीज मारूफ थी कि अहमद आने वाले हैं, ठीक है। और याद रखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई नामों में से ये भी एक नाम है, खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं ही मोहम्मद हूँ, मैं ही अहमद हूँ, मैं ही हाशिर हूँ, मैं ही आकिब हूँ और मैं ही माही हूँ। ये पांच नाम और भी कई नाम आपके नज़ीर, बशीर और कई नाम बहरहाल हमको मिलते हैं, बहरहाल ठीक है। तो ये नाम तो आपने खुद के जाती नामों में से रखा, तो अहमद भी आपका नाम था। जब उसने अहमद बोला तो तलहा रजी अल्लाह जो है पहचान नहीं पाए, ठीक है। फिर उसने पूरा नाम दिया, देखिए मतलब उस जमाने में ये बात मशहूर थी कि आखिरी नबी आएंगे और ये नाम देखिए, नाम वालिद का नाम, दादा का नाम, तो कहा अहमद इब्ने अब्दुल्ला इब्ने अब्दुल मुत्तलिब उसने कहा। तो और वो इसी महीने उनका जहूर है, तो उसने कहा कि ए तलहा तुम जितने जल्दी हो सकते भागो और पहुंच जाओ मक्का और अहमद पर ईमान ले, ठीक है। तो उसने कहा कि इसी महीने उनका जहूर है, वो आखिरी नबी है जो ह्यूमैनिटी इंसानियत की तरफ भेजे जाएंगे, ठीक है। ए नौजवान तू जल्दी उसके पास जा और ईमान कबूल कर ले, ठीक है। तलहा रजी अल्लाह बयान करते हैं इस राहिब की बातों का मुझ पर बड़ा असर हो गया, जो उसने मुझे कहा कि जल्दी जाओ ईमान कबूल करो, आखिरी नबी जिनका नाम अहमद होगा, मैं बड़ा वो हुआ और मैं जल्दी जल्दी जो है उसकी बातों का असर लेके सवारी पे सवार हुआ, फौरन पलटा घर पहुंच गया। मतलब आखिरी नबी का लोग इंतजार कर रहे थे, यादव जब इन्हें पता चला पलट गए। अब ये पहुंचे पहुंचे अपने घर आते हैं, अहले खाना के पास जाते हैं और कहते हैं कुछ अन जिसको कहेंगे इवन चीज हुई, कोई ऐसा अकरंस, कोई ऐसा घटना वाकया हुआ मेरे जाने के बाद मक्का में जो अलग था। तो घर वालों ने फौरन कहा एक बहुत बड़ी घटना घट गई और एक शख्स ने नबुव्वत का दावा कर दिया, वो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब जो है इन्होंने नबुव्वत का दावा कर दिया। तो उन्होंने कहा रे राहिब ने तो यही कहा था मुझे। वो फौरन वहां से निकलते और खुद फरमाते हैं कि मैं वहां से निकला और जो है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनके पास चला गया, क्योंकि अबू बकर सिद्दीक उनके पहले से जान पहचान वाले थे, दोनों के तिजारती ताल्लुकात थे, बिजनेस रिलेशनशिप थे। वो कहते हैं कि जो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह को पहले से जानता था और घर वालों ने ये बताया कि अबू बकर सिद्दीक भी ईमान ले आए, अबू बकर सिद्दीक और इनका खानदान बनू तमीम एक खानदान था, तो इन्होंने कहा मेरे अबू बकर से पहले से अच्छे रिलेशनशिप है और मेरे अच्छे ताल्लुकात है, अबू बकर बहुत ज्यादा इल्म रखने वाले हैं, ये जो है बहुत अच्छे इंसान हैं, इनकी मजलिसों में मैं पहले से आया जाया करता और बैठना पसंद करता था, ये एक अच्छे लोगों में से कुरैश के थे, कुरैश की तारीख जानते थे, नसब का बहुत नॉलेज था इनको, नसब का, नसब समझते हैं जो ताल्लुकात होते हैं, कौन किसकी औलाद है, उसकी जनरेशन क्या है, कैसी है, नसब का इनको बहुत अच्छा नॉलेज था पहले से, याद रखिए, ठीक है। और वो कहते हैं मैं उनकी मजलिसों में बैठना पसंद भी करता था। अब देखिए फिर वो कहते हैं मैं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनके पास पहुंचा, ठीक है, और वहां जाके पूछा क्या ये बात सही है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का दावा किया और क्या मैंने सुना है आप उन पर ईमान लाए, क्या ये बात सच्ची है? उन्होंने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान का दावा किया, मैं उन पर ईमान लाया हूँ, अगर चाहो तो तुम भी चलो पास चल के उनसे पूछ लो, मैं उनका पैरोकार बन चुका हूँ, तुम भी चाहे तो बन लो, उनकी बात खुद सुनो, उनकी वही उन पर जनाजी तुम खुद सुनो और फैसला करो।
और उन्होंने जो है वहां से, वो कहते हैं कि वो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह उनके साथ चले, वहां पहुंचे। वहां पहुंचने के बाद जो है वहां गए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद कुरानी आयतें जो आप पर नाजिल हुई थी जब शुरुआती सूरह अलक की, वो आयतें आपने सुनाई और उसके बाद आपने अपना मिशन बताया कि आप किस मिशन के तहत दुनिया में भेजे गए हैं। और तल्हा रजी अल्लाह फौरन जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, और जैसा कि मैं पहले रख चुका हूँ ये ईमान लाने के एतबार से 8वें नंबर पे थे, याद रखिए 8th नंबर पे थे जो ईमान लाए थे, ठीक है। और अबू बकर सिद्दीक के जरिए जो ईमान लोग लाए थे इब्तदाई पांच, उन पांच में से ये भी एक है, याद रखिए, ठीक है। और इस तरह से जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में आए और बशर्फ इस्लाम हो गए। अब जब आपने इस्लाम कबूल कर लिया, अब अंदाजा लगाइए, आप अंदाजा लगाइए, जब आपने इस्लाम कबूल कर लिया तो वहां एक रोमराट मच गया कि बनू तमीम का एक नौजवान तलहा बिन उबैदुल्ला इस्लाम कबूल कर लिया, और जो कि कई खसूसियतों का मालिक था, और उनके कबीले वालों ने, खानदान वालों ने अजियतें देना शुरू कर दी, तकलीफें पहुंचाना शुरू कर दी, सताना शुरू कर दिया, बहुत सताया। याद रखे इनकी वालिदा ने बहुत इनको बुरा भला कहा, गाली गलोच की, गंदे गंदे अल्फाज अदा किए, बहुत रोई और कहा मेरा तो सब कुछ लुट गया, मोहम्मद ने मेरा सब कुछ बर्बाद कर दिया, मेरा सब कुछ मोहम्मद ने छीन लिया। क्योंकि इनकी माँ की ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा तलहा सरदार बने, और तलहा में वो सारी सिफतें थी जो एक सरदार में होना चाहिए थी। तो वो कहने लगी मैं तो सरदार बनाना चाहती थी, अब ईमान लाने से जाहिर सी बात है कुरैश उसको सरदार नहीं मानेंगे अब तलहा को। वो बहुत परेशान हुई, उसको तो ऐसा लगा कि उसकी पूरी जो सरमाया था सब कुछ लुट गया और वो बर्बाद हो गई, और बहुत ही बुरा भला जो है उन्होंने कहा, इनके कौम वालों ने इनको बुरा भला कहा, याद रखिए, और बहुत अजियतें और तकलीफ दी। आइए इन अजियतों और तकलीफों का जो कई दिनों तक चलती रही एक मिसाल आपके सामने रखता हूँ। और इस तरह से मसूद बिन खराश बयान करते हैं कि एक दिन, मतलब ये दौरे जहालत में थे, ईमान नहीं लाए थे, तब का वाक़ सुना रहे कि एक दिन मैं जो सफ़र मरवा के दरमियान सही कर रहा था, दौरे जहालत में भी याद रखिए हज उमरा वगैरह होता था, याद रखिए, तो वो कहते हैं कि मैं सफ़र मरवा के दरमियान सही कर रहा था, मेरी नज़र एक नौजवान पर पड़ी कि लोगों ने इसके हाथों को बांध रखा था और औरतें और मर्द जो है इसके पीछे लगे हुए थे, एक तो हाथ बंधे हुए थे और औरतें और मर्द इसके पीछे लगे हुए थे, इसे धक्के दिए जा रहे थे। इन लोगों में से एक बूढ़ी औरत थी जो चीखती चिल्लाती हुई नौजवान को गालियाँ देती जा रही थी। मैंने पूछा कि ये कौन नौजवान है तो, और ये बुढ़िया औरत कौन है, लोगों ने बताया कि ये जो है उबैदुल्ला का बेटा तलहा है, इसने अपने आबा अजदाद का दिन छोड़ दिया है, एक नए दिन की पैरवी इख्तियार कर ली है, और ये बुढ़िया इसकी माँ है, और इसे सबसे बढ़कर दुख हुआ है कि मेरे बेटे ने ये क्या कर दिया है, क्योंकि इसकी किस्मत फूट गई। अब लोगों ने कहा फूट गया, मतलब तलहा ने गलत रास्ता अख्तियार, फूट गई है, अब ये लोग इसको तरह तरह की तकालीफें दे रहे हैं, ठीक है, कि ये दोबारा अपने दीन पर वापस आ जाए, लौट आए, लेकिन इस पर किसी सख्ती का असर होता ही नहीं है, ठीक है, ये हर सख्ती को खंदा पेशानी से खुशी से कबूल कर लेता है, ठीक है, करते जा रहा है, इसके कान पे जू भी नहीं रेंगती, जो गालियां गलौज इसको पड़ रही है, जो मार इसको पड़ रही है, कुछ फर्क नहीं पड़ता है, जितनी सख्ती इस पर करो ये उतना खुश हो रहा है, मतलब, और ऐसा लगता है जितनी गालियां इसको मिलती है और जितनी सख्ती इस पर होती है कि इस्लाम को छोड़ दो, इसको आब हयात मिलते जाती है, ये और ताकतवर बनते जा रहा है, मतलब उसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये सूरत हाल देखकर कुरैश का एक शख्स वो आगे बढ़ा, रिवायतों में आता है, और आगे बढ़कर जो है उसने क्या किया, मानो रिवायत में आता है कि उसने रस्सियों से पूरे जिस्म को इनके बांध दिया। फिर एक शख्स आगे बढ़ा और उसने क्या किया, पैर से लेकर, पहले तो सिर्फ हाथ बांधे हुए थे, पैर से लेकर हाथ तक, यहां तक के चेहरे पर भी उसने रस्सी घुमा दिया, चेहरे पर भी जो है पूरे जिस्म को जकड़ दिया और रस्सियां बांध दी, लेकिन ये करने के बाद भी वो नौजवान तस से मस ना हुआ। ये था आपका एक तकलीफ का एक दिन का वाकया जो एक शख्स ने देखा और उसने बयान किया जो इस्लाम के लिए इनको मिली। और हम सब जानते हैं अबू बकर सिद्दीक बहुत मौजिज इंसान थे, बहुत मालदार इंसान थे, लेकिन जब ये भी ईमान लाए तो क्या हुआ था मालूम आपको, जब ये ईमानदार अपने घर गई, वाकया जनरली हम नहीं सुनते हैं, जैसा अबू बकर सिद्दीक रज़ी उमर इब्ने खत्ताब उस्मान इब्ने अफ़ान अली बिन अबी तालिब, इनके ईमान और इनकी तकलीफों के वाकयात हमको नहीं, ये बड़ी शख्सियात है, बहरहाल हमको लगता है छूट गए, नहीं, कोई अमीर कोई गरीब कोई नहीं छूटा, कोई इज्जत वाला कोई बगैर इज्जत वाला किसी को नहीं छोड़ा जब इस्लाम कबूल किया। अबू बकर सिद्दीक की रिवायत में आता है जब ये ईमान लाए और अपने कबीले के पास गए, इनके कबीले ने इतना मारा इनको कि इनके सर का पिछला और अगला समझ में नहीं आ रहा था,
मतलब इतना मारा चेहरे पर, और आपको पता है ना चेहरे पर जब मार लगती है तो चेहरा काला, उदा, नीला, लाल पैचेस आ जाते हैं। तो जब दूर से किसी इंसान को देखे तो उसका पिछला अगला पता ना चले, मतलब चेहरे कलर अलग होता है बालों से, सब एक जैसा हो गया था, किसी को नहीं छोड़ा लोगों ने, किसी को नहीं छोड़ा, अलग अलग ढंग से तकलीफ ही दी एक अलग बात है, छोड़ा तो किसी को नहीं लोगों ने, समझे आप बात। बहरहाल तो इनका भी हाल यही हुआ कि इनकी कौम ने इनको बड़ी अजियतें दी। इब्तदाई दौर के साबिकून अलवलून थे, बहरहाल सबसे पहले ईमान लाने वालों में से एक थे, 8वां नंबर पे इनका मकाम था। अबू बकर सिद्दीक के हाथ पे जो पहले दिन 5 लोग ईमान लाए उनमें से एक थे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया से गए, जो लोगों से अब राजी थे, ऐलान किया था राजी होने का, उनमें से ही एक थे। बहरहाल आइए, ये था कबूल इस्लाम का मुख्तसर सा वाकया। अब इन्होंने बहरहाल बहुत अजियतें सही सहाबा के साथ, तमाम वो अजियतें जिन मरहलों से सहाबा गुजरे, दीगर सहाबा गुजरे, मक्की दौर का जो जो हालात है आप सब जानते हैं, उन तमाम हालातों से बहरहाल ये भी गुजरे। उसके बाद अल्लाह ताला ने हिजरत का हुक्म दिया, आपने मदीना हिजरत की। मदीना हिजरत करने के बाद आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, आपके खास लोगों में से थे। जंग बद्र से पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो एक वफद बनाया, जिस वफद को पीछे भेजा कि अबू सुफियान का जो काफिला आ रहा है उसके टोह में लगे रहो, उसके पीछे पड़े रहो, या उस काफिले में शामिल थे, जिसके नतीजे में हुआ ये कि काफिले का पीछा कर रहे थे, काफिले ने इनको चकमा दे दिया, और अबू सुफियान अपना माल लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और बदर के मुकाम से बहुत दूर निकल गया। ये खबर कि चूंकि ये खबर लेने पर थे, ये काफिले के पीछे थे, वो काफिले में वहां से यहाँ आने तक याद रखिए जंग बद्र खत्म हो चुकी थी। हालांकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इन्होंने तमाम गजवात में हिस्सा लिया। गजवात आप समझते हैं, गजवात उन जंगों को कहते हैं जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बनफ्स नफीस शामिल थे, खुद प्रेजेंट थे और साथ में सहाबत, इसको बोलते गजवात। तो आपने तमाम गजवात में हिस्सा लिया सिवाय जंग बद्र के अंदर मैदान में आप हाजिर नहीं थे, वजह कि आप पीछे लगे हुए थे। लेकिन ये बात भी वाजे हो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माले गनीमत में से इनको हिस्सा दिया था, क्योंकि ये भी पार्ट थे उसके, लेकिन इतना था कि अंदर उस एक्शन में शामिल नहीं थे, लेकिन आप एक काम कर रहे तो जो इसी का एक पार्ट था। अल्लाह के रसूल ने रिवायत में आता 8 लोगों को माले गनीमत दिया जिसने हिस्सा नहीं लिया था, उनमें तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु भी थे, चूंकि इनकी नीयत भी थी इसमें शामिल होने की और उसी काम से निकले थे, सिर्फ उस काम में डायरेक्टली शामिल नहीं हो पाए, क्योंकि जब तक आप खबर लेकर आए कि अबू सुफियान निकल चुका है, जब पहुंचे तो शाम हो चुकी थी और जंगी बद्र खत्म हो चुकी थी, बदर के मुकाम पे जो कुछ हम सब जानते हैं। तो गोया तमाम गजवात में हिस्सा लिया, जंग बद्र आपको हासिल बनफ्स नफीस नहीं हुई। लेकिन रिवायतों में आता है जंग बदर का बखूब इन्होंने जो है जिसको कहेंगे जंग अहद में पूरी कसर निकाल ली, ये बात बिल्कुल मशहूर और मारूफ है। आइए एक मुख्तसर सा वाकया, चूंकि ये वाकया आपकी ज़िंदगी का बड़ा अहम वाकया है और इसी से कई अलकाब आपको जो मिले, कई चीज़ें और जो मुकाम आपको हासिल हुआ वो ये थी कि हक़ के लिए जो लड़ाई हुई, सत्य के लिए जो लड़ाई हुई, याद रखिए सच के लिए, मतलब सच के खिलाफ जो लोग थे उन्होंने जो सच को चलने वाले थे कुछ तकलीफ पहुंचाई, फिर ये सच पर चलने वालों को मजबूरन दिफा में लड़ना पड़ा, जवाबी कार्रवाई करना पड़ी। उन कार्रवाई में से पहली जंग बदर थी जो हम सब जानते हैं, जो पहली जंग थी जो हुई हक़ के लिए जो लड़ा गया। दूसरी जंग जंगे ओहद थी, याद रखिए जंगी ओहद में आप शामिल थे और जंगी ओहद में आपने पूरी कसर निकाली, जो पहली जंग में आप हक का साथ देने के लिए मौजूद बनफ्स नफीस नहीं थे, याद रखिए। तो आइए ये वाकया बहुत मुख्तसर से आपके सामने रखता हूँ, वाकया कई रिवायतों के अंदर आपको बहरहाल मिलेगा, बड़ा ही मशहूर और मारूफ जो है ये वाकया, याद रखिए। जंग ओहद के अंदर उसके दो पार्ट हैं, फर्स्ट पार्ट तो ये कि मुसलमानों ने मुशरिकीन को खदेड़ दिया, पहले ही झटके में मुशरिकीन बैकफुट पे हो गए। फिर हम सब जानते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीरंदाजों को कहा था कि मखसूस मुकाम पहाड़ी पे खड़े रहें, वो उतर गए, उतरने के बाद 10 बाकी रहे, 40 उतर गए, 40 उतरने की वजह से वो 10 भी शहीद हो गए, ठीक है। नतीजा ये हुआ कि खालिद बिन वलीद पीछे की तरफ से आए और बैक साइड से अटैक हुआ, तो सामने से दुश्मन जो भाग रहा था पलट के आ गया और पीछे से नया दुश्मन आ गया इधर वालों को, तो बीच में मुसलमान क्रश हो गया। तो इसके दो पार्ट है इस जंग के, फर्स्ट पार्ट मुसलमानों ने अच्छा खासा खदेड़ा, सेकंड पार्ट मुसलमानों को नुकसान हुआ। ये जंग जीत और हार में हम तब्दील नहीं कर सकते, देखा जाए तो मुसलमानों की जीती थी एक तरह से, लेकिन फिर भी ये एक टाइप जैसा हम कह सकते हैं कि जीत और हार का कोई फैसला खास इसमें नहीं हो पाया था। लेकिन इस जंग का जो सेकंड पार्ट है वो पार्ट में जो वाकया हुआ वो ये था कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह अन्हु और आपके साथ 11 और अंसार, मतलब 12 लोग टोटल कुल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, और जब ये कशमकश हुई जीत गए हार गए
और फुला हुआ फुला हुआ जो कशमकश थी, और पीछे से खालिद बिन वलीद ने जब अटैक किया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम लोगों के साथ थे, दीगर सहाबा ऐसे डिस्टेंस पर थे कि उस डिस्टेंस से वहां आने तक दुश्मन पहले ही पहुंच चुका था। हालांकि आप अहद से करीब थे, आप वापस अहद की तरफ जा रहे थे, और ये तमाम अंसार और जो मुहाजिर में से एक ही सहाबी आपके साथ थे, वो थे तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह, और 11 अंसारी सहाबा आपके साथ थे जो पीछे की तरफ जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेव करके ले जा रहे थे, उनके दस्ते में उस जगह ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साथ थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने जबान से कहा कि जब मुशरिकीन ने हम पर अटैक किया, मुझ पर हमला किया अहद के दिन, तो मेरे पास जमीन की मखलूकात में से कोई भी बाकी ना था सिवाय मेरे सीधे हाथ की तरफ जिब्राइल और उल्टे हाथ की तरफ तलहा बिन उबैदुल्लाह। ये बिल्कुल आखिरी पार्ट है, चूंकि वो 11 के 11 अंसार शहीद हो गए थे और एट द एंड लास्ट में सिर्फ तलहा रजी अल्लाह और नबी अकरम सल्लम दो थे। तो आप फरमाते हैं सीधे हाथ पर जिब्राइल और उल्टे हाथ पर तलहा, इसके अलावा मेरे साथ उस जंग में कोई भी नहीं था। तो बहरहाल ये वाकया क्या था, खुद आइए हम पूरी तफसीलात देखते हैं कि वाकया यूं हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 12 लोग हैं, 11 अंसारी और एक मुहाजिर सहाबी तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह। अब तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह और 11 जो अंसारी 12 लोग मिलकर चाहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ पे चढ़ जाए। तो पहाड़ पे चढ़ने से फायदा क्या होगा, दुश्मन के घोड़ों से बच जाते हैं, दुश्मन के तीरों से बच जाते हैं, दुश्मन के भालों से बचते हैं। अब जो आदमी चलकर लड़ने आएगा उसी से लड़ाई होगी, ठीक है, मतलब वो घिराव से बच जाएंगे, पहाड़ तक घोड़े तो आके रुक जाएंगे, वो ऊपर ले जाना चाहते हैं। दूसरे सहाबा उबकर सिद्दीक और दीगर सहाबा का बयान ये कि हम देख रहे थे वाकया, लेकिन दुश्मन हमको घेरा हुआ था, हम पहुंच नहीं सकते थे वहां। हालांकि बहुत दूर नहीं थे, लेकिन जंग में उतनी दूरी भी बहुत दूरी थी, जिंदगी और मौत का मामला होता। तो फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब शहीद करने के लिए दुश्मनों ने आके घेर लिया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया का तुम में से कौन है जो मुशरिकीन को भगाए और जन्नत में मेरा रफीक ठहरे, मेरा दोस्त ठहरे। तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आगे बढ़ता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम नहीं, तुम मेरे साथ रहो। तो अंसार में से एक सहाबी ने कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं आगे बढ़ता हूँ, आपने कहा बढ़ो, और वो जो चंद लोग शहीद करने आए थे ये सहाबी बड़े लड़ते गए, शहीद हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतने देर में थोड़ा पीछे हो गए, मतलब पहाड़ की तरफ जा रहे हैं, और साथ में 11 सहाबा है, अब 12 थे एक शहीद हो गए। जब थोड़ा आगे बढ़ते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर फरमाया कहा फिर अंसार कि तुम में से कौन है जो इन मुशरिकीन को मुझसे दूर करे। फिर तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह ने कहा मैं करता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम नहीं, तुम मेरे साथ रुको। फिर एक अंसारी सहाबी में से कहा मैंने, आपने कहा जाओ, वो लड़ता रहा और वो भी शहीद हो गया। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, थोड़ा पीछे की तरफ बढ़ रहे हैं, फिर यही मामला हुआ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा कौन है जो मुशरिकीन को मुझसे दूर करे, और तलहा रजी अल्लाह का मैं करता हूँ, आपने कहा तुम नहीं तलहा, तुम मेरे साथ रहो। फिर एक अंसार में से कहा अल्लाह के रसूल मैं जाना चाहता हूँ, आपने कहा फौरन तुम जाओ, वो आगे बढ़ा और वो भी शहीद हो गया। चूंकि दुश्मन बहुत ज्यादा क्वान्टिटी में है, लेकिन ये एक एक आदमी उनको रोकने में कामयाब हो रहे हैं। अगर पूरे एक साल लड़ते तो हिकमत का तकाजा नहीं था, याद रखिए, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हो जाते। तो एक एक जाके लड़ रहा है और वो एस्कॉर्ट कर रहे हैं, हिफाजत कर रहे हैं अपने लीडर की, अपने नबी की, ठीक है, और ऊपर की तरफ पहाड़ की तरफ बढ़ रहे हैं। वो फरमाते हैं यही होता रहा और एक के बाद एक अंसारी शहीद होते गए, और इसी दौरान एक मुशरिक जो है आया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है एक पत्थर उठाया उसने, याद रखिए, और पत्थर उठा के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर दे मारा। चूंकि वो देख रहा था कि ये चंद एक एक आदमी लड़ने आता है, लेकिन वो जितने आ रहे उन पर भारी पड़ जाता है, अपनी जान दे देता है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे की तरफ जा रहे पहाड़ की। तो उसने पत्थर उठाया और बहुत ताकत और शिद्दत से मारा, शायद डिस्टेंस कम था या उसकी ताकत ज्यादा थी, या वो हो सकता पत्थर मारने माहिर रहा होगा। वो पत्थर आया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक और गाल पे लगा। उसकी पत्थर की शिद्दत इतनी ज्यादा थी, रिवायत में आता कि वो जो सेफ्टी के लिए जो कड़ियां होती है, जो टोपी होती है सर पे पहनी जाती है, उसकी दो कड़ियां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गालों के अंदर जबरदस्त अंदाज से हड्डी तक जाके घुस गई अंदर, और सर पर भी चोट आई, शायद वो पत्थर एक से ज्यादा होंगे या एक था, और गाल का तो यह हाल हो गया, तो सर से खून जाने लगा और वो कड़ियां धस गई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ दांत शहीद हो गए। तो यह दांत पे लगा या दांत टूटा, इस तरह से रिवायत आती है, क्योंकि पत्थर की इंटेंसिटी ताकत इतनी ज्यादा थी कि कड़ियां धस गई, सर फट गया और दांत को मार लगा या चेहरे पे काफी मार लगा। रिवायत में ये अल्फाज भी आते कि आपका होंठ भी फट गया, लेकिन जाहिर सी बात है इसको तो कोई रोक नहीं सकता था। लेकिन जो है ये सहाबी अंसार जा रहे हैं और डिफेंस कर रहे हैं अपने नबी का, और तलहा रजी अल्लाह उनके साथ दीगर सहाबा के साथ आप पीछे बढ़ रहे हैं अंसारी, और एक के बाद एक अंसारी जा रहा है। हद ये हो गई कि अब कोई नहीं बचा, 11 के 11 अंसारी शहीद हो गए। सिर्फ अब अल्लाह के रसूल की वो बयान कि एक तरफ जिब्राइल तो दूसरी तरफ तलहा, अब मेरे साथ कोई भी नहीं था। अब तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह डिफेंस कर रहे, लड़ रहे हैं, मतलब बचाने की कोशिश कर रहे हैं। अब अटैकिंग मोड में नहीं है तलहा, इसलिए कि अब दो ही लोग बचे हुए हैं,
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर ले जाना है और अपने आप को बचाना, चूंकि अटैक करने आगे बढ़ेंगे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकम्मल अलग हो जाएंगे, मतलब जिसको कहेंगे कोई उनके साथ ना होगा। तो आप बचाते हुए, रिवायत में आता है कि अल्लाह के रसूल ने खुद बयान किया कि तल्हा ने अपने हाथों से तीर रोके, मतलब कोई तीर चला रहा तो आप हाथ सामने ला रहे, तीर हाथ में लग जा रहे, कोई नेजा मार रहा फेंक कर चूंकि अभी दूर है तो नेजा लग जा रहा, कोई लड़ने नजदीक आ रहा तो आप बचाने की कोशिश कर रहे। हाथों से जब काम नहीं ले सके, हाथ बहुत ज्यादा हो गए, तो आपने क्या किया, अपना एक हाथ सामने ला लिया। फिर अब जाहिर सी बात है आदमी हाथ से कोई चीज कंट्रोल नहीं कर पा रहा, तो कोई भी आदमी अपना सीना तो सामने नहीं देगा, क्योंकि सीने पे लगने से जाहिर सी बात है मौत, अपने बचाव भी जरूरी है। तो आप हाथ का इधर का हिस्सा, मतलब हाथ को सामने करने लगे, अपने एक हाथ को सामने लाने लगे, जिसकी वजह से आप, अब जो अटैक हो रहा था पहले हाथों पर ले लिया, वो तो हो गया, उसके बाद ये हाथ पर लेने लगे, अटैक्स लेने लगे, जो भी पत्थर आ रहा, तीर आ रहा, नेजा आ रहा, कोई लड़ने आ जा रहा तो आप तलवार से भी लड़ ले रहे, कई मुशरिक को आपने खत्म भी किया उस दौरान बहरहाल, लेकिन डिफेंस में आप ज्यादा थे, अटैक तब कर रहे थे जब कोई नजदीक आ जा रहा तो आप बचाने लगे, ठीक है। और बचाते गए, अल्लाह के रसूल को पीछे करते गए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थक चुके हैं और आपका होठ फूटा हुआ है, चेहरे में वो कड़ियां लगी हैं, सर से खून बह रहा है, और फिर वो पूरा जो बख्तर जो जीरा जो हिफाजत के लिए पहनते हैं उसका वेट भी बहुत ज्यादा होता है, पहाड़ की तरफ चढ़ना भी है, तो ये अल्लाह के रसूल को थोड़ा सपोर्ट करते, फिर आगे आ जाते, डिफेंस करते, फिर ऊपर करते, फिर डिफेंस करते, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊपर करते गए। नतीजा ये हुआ कि इतने जख्म खाए, इतनी मार खाई, इतने तलवार नेजे खाए कि अब आप बेहोश हो गए, ये आपका जाहिर सी बात है इंसानी कंट्रोल से बाहर चीज थी, वो कुछ नहीं कर पाया और वो बेहोश हो गए, और बेहोश होकर लुढ़क गए और एक गढ़े में जाके गिर गए। उसके बाद हुआ ये कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह फरमाते कि मैं और जो है अबू उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह, ये दो लोग थे जो सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुंचे, जबकि अब अकेले थे, मतलब तलहा भी गिर चुके थे और वो गढ़े में जा चुके थे, दिख भी नहीं रहे थे कहाँ गिरे। तो मैं और अबू उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, चूंकि अब सेफ जोन में जा चुके थे, याद रखिए दुश्मन अब पीछे से मुसलमान आ चुके थे, दुश्मन उनसे लड़ रहा था, तो अल्लाह के रसूल अब सेफ जोन में, तो इन्होंने अब मरहम पट्टी करने की कोशिश की, और अबू उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह अन्हु अबू बकर सिद्दीक ने जो है कड़ियाँ जो धसी थी सबसे, चूंकि वो धसी भी है, जब तक वो अंदर रहेंगी खून भी निकलेगा और मुश्किल भी उसका जहर फैल सकता है, निकालने की कोशिश की, अबू बकर सिद्दीक हाथ से निकालने की कोशिश कर रहे थे, अबू उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह ने कहा कि नहीं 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 अबू बकर इसको मेरे पे छोड़ दो, मैं निकालता हूँ। और आपने फिर अपने दांत से, चूंकि जाहिर सी बात है हाथ से वो पकड़ना और वो ताकत उंगलियों से नहीं आती है, ठीक है, जो फील दांत से होता है, तो आपने कहा कि मैं दांत से करा, दांत से पकड़ के खींचा, लेकिन उसके अंदर उनका दांत उखड़ के निकल गया, एक दांत जो सनाई सामने के बड़े दांत होते हैं, एक दांत आपका टूट गया, एक कड़ी लेकिन निकल गया, मतलब कड़ी इतनी जबरदस्त धसी हुई थी या शायद हड्डी तक धस चुकी थी कि वो हाथ से निकालना मुश्किल था, और हाथ से निकालने में उसको जो तकलीफ थी तो आपने दांत से निकाला, जिसमें आपका एक दांत शहीद हो गया। उसके बाद आपने फिर कहा कि मैं ही दूसरा भी निकालूंगा, अबू बकर सिद्दीक कहते मैं निकालता हूँ, कहा नहीं मैं निकालता हूँ, दूसरे दांत से दूसरी कड़ी निकाली और आपका ये दांत भी शहीद हो गया। बहरहाल अब हुआ ही कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो मरहम पट्टी करने के उसमें थे, आपने कहा कि मुझे छोड़ो, रिवायत के अल्फाज सुनिए, मुझे छोड़ो, अपने भाई तलहा को तलाश करो, कहाँ गया तलहा, क्योंकि वो साथ थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह और अबू उबैदा इब्ने जर्राह तलहा को तलाश करने लगे, वो लुढ़क कर बेहोश होकर एक गढ़े में जाकर गिर चुके थे, ठीक है। इसी तरह जो तलहा रजी उनकी ये हालत हो चुकी थी कि जिस्म पर, या अबू बकर सिद्दीक फरमा रहे हैं, जिस्म पर नेजों और तलवारों के इतने जख्म थे, चूंकि मरहम पट्टी करना थी, कहाँ कहाँ मार लगा सबसे पहले वही देखा जाता है, जब हमने उनको चेक किया तो मोर देन 70 जख्म थे जो बड़े गहरे थे, याद रखिए, कोई तीर आ गया घुस गया अब वो निकाले तो एक जख्म, कोई तलवार लगी दूसरा जख्म, कोई फलां लगा तीसरा जख्म, पत्थर लगा चौथा जख्म, ने तो कई जख्म थे, इतने जख्म थे कि 70 जख्म हमने काउंट किए जो तलहा को जो है उस वक्त जो है लगे थे, और पता नहीं इससे भी ज्यादा क्या थे, और हाथ उनका कट चुका था, मतलब हाथ जो था एक वो कट चुका था, और वो जो एक डिफेंस में बार बार ला रहे थे वो शल हो चुका था, और जिंदगी भर वो हाथ फिर उनका काम कभी नहीं आया, वो पैरालाइज्ड हो चुका था, मतलब खराब हो चुका था, याद रखिए। और उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनके ताल्लुक से, हदीस के अल्फाज यूं हैं, जो शख्स किसी जिंदा शहीद को देखना चाहता है, चूंकि आप बच गए उसके बाद भी, तो वो तलहा बिन उबैदुल्लाह को देख ले, ये जिंदा शहीद है। मतलब एक आदमी जो जिंदा नहीं होना चाहिए था वो सिचुएशन से जिंदा बच गया, तो आप क्या बोलेंगे उसको, जिंदा शहीद, के इतने जख्म खाए, इतने सारे हालात हुए, तो हक के लिए, डिफेंस के लिए, सच के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, सच को बाकी रखने के लिए हर चीज़ सही उन्होंने याद रखी। जैसा आज भी हम चाहते हैं कि हक के लिए, सच के लिए,
सत्य के लिए अगर हम लड़ते हैं तो उसमें जान भी चली जाए लेकिन वो जान कबूल होती है, वो एक सही कॉज के लिए जान जाती है ना। इसी के लिए तो हम देखते हैं जो मिलिट्री होती है उसमें लोग जान देते हैं, क्यों? कि वो सच के लिए देते हैं। तो ये वही जमाना था, सत्य के लिए, हक के लिए, एक कॉज के लिए, एक ह्यूमैनिटी के लिए उन्होंने बहरहाल ये किया। और अल्लाह के रसूल ने लकब दे दिया जिंदा शहीद, है ना, कई लकब थे आपके, ठीक है, तलहा अल जव्वाद, तलहा अल फयाज, तलहा अल खैर, और एक आपका ये भी था जो टाइटल था वो था जिंदा शहीद, ठीक है। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि जिंदा शहीद को देखना चाहता है तो इस इंसान को बहरहाल देख ले। इसी तरह जो अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह फरमाते और कहते हैं, उहद की लड़ाई तो तलहा ने लड़ी थी, इसमें कामयाबी का सहरा इन्हीं के सर जाता है। अगर उहद की लड़ाई थी तो वो तलहा ने ही लड़ी थी और इसका सहरा तलहा के सर जाता है। मतलब अगर उहद की लड़ाई हुई और किसी को फायदा हुआ और किसी ने रियल लड़ी तो वो तलहा थे जिन्होंने लड़ी, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोटेक्ट किया और मुसलमानों को फायदा हुआ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जर्रा बराबर भी कुछ होना, हम सब जानते हैं उसका नतीजा क्या हो सकता था। बहरिया जो कहा उहद की लड़ाई अगर किसी ने लड़ी है तो तलहा ने लड़ी है, और बदर की कसर उहद में निकाल ली तलहा ने। तो बहरहाल ये इनका मशहूर वाक़या था और जिसके वजह से आपको बहुत सारे अलकाब और टाइटल्स और लकब भी बहरहाल दिए गए। आइए चंद फजाइल, चंद बातें इनकी सीरत और इनकी ज़िंदगी और अल्लाह के रसूल की ज़बानी और दीगर सहाबा की ज़बानी, जो तलहा बिन उबैदुल्लाह जो कि जन्नती लोगों में से जिनको बशारत दुनिया में मिली उन 10 में से एक है, आइए सुनिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलहा जन्नती है। वैसे वो हदीस में कई अल्फाज हैं, अबूबकर जन्नती, उमर जन्नती, उस्मान जन्नती, अली जन्नती, तलहा जन्नती, ज़ुबैर जन्नती, तो उसके अंदर से एक लफ्ज़ था तलहा जन्नती है। दूसरी जगह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए तलहा कल तुझे जन्नत में ले जाना ये मेरा जिम्मा है। और हम जानते हैं कि अगर उहद का सहरा किसी के सर पर जाएंगे तो तलहा है। आइए इसी तरह मुस्तदरक हाकिम की रिवायत है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कहा मैंने अपने आप को उहद के दिन देखा कि जमीन में से कोई मखलूक मेरे करीब नहीं थी, अलबत्ता जिब्राइल मेरे दाएं जानिब और तलहा मेरे बाएं जानिब थे। इसी तरह एक रिवायत जामे तिर्मिज़ी और सुनन इब्ने माजा की है, माविया रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तलहा इन में से है जिसने अपनी बारी पूरी कर ली, मतलब दुनिया में जिस मकसद से आया था, जो काम था वो कर लिया, अपनी बारी कंप्लीट कर चुके हैं, जिंदगी में ही कंप्लीट कर चुके हैं, मतलब जो मकसद जो कॉज के लिए आए थे। हम आप जैसे लोग मौत तक हमको पता नहीं होता, मौत के बाद भी कोई दावा नहीं कर सकता हमारा क्या होगा, लेकिन ये वो लोग थे जिनकी बारी इन्होंने जिंदगी में पूरी कर ली थी, कंप्लीट कर लिया था जिस मिशन के लिए दुनिया में आए थे। इसी तरह मुस्नद अहमद और जामे तिर्मिज़ी की एक रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिसारी की वजह से तलहा ने अपने ऊपर जन्नत वाजिब कर ली, कि मेरे ऊपर तलहा ने जो जानिसारी का जज्बा बताया जन्नत अपने आप पर वाजिब कर ली। एक और रिवायत में अल्फाज है ऐ तलहा कल तुझे जन्नत में ले जाना ये मेरा जिम्मा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे फरमाए। इसी तरह नसाई की रिवायत है जाबिर रज़ी अल्लाह फरमाते और कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है हज़रत तलहा रज़ी अल्लाह के ताल्लुक से फरमाया और कहा कि अगर तू बिस्मिल्लाह कहता, मतलब ये जंग में जब तलहा रज़ी अल्लाह को एक नेज़ा या तीर आके लगा था जिससे आपको तकलीफ हुई हाथ में जो लगा, तो आपने उस तकलीफ से करते ना तो ऐसी आवाज़ निकाली, सी की आवाज़ इसको निकाली, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब इनको फरमाया था एक लफ्ज़ कि अगर तलहा तू बिस्मिल्लाह कहता, और कुछ हदीस में दूसरे अल्फाज भी आते याद रखिए, बहरहाल जो भी है सारे अल्फाज ले लें बिस्मिल्लाह, लेकिन इस हदीस के अल्फाज बिस्मिल्लाह कहता तो आप फरमाते हैं तुझे जो है फरिश्ते आसमान में उठा लेते और तमाम लोग तेरी तरफ देखते। अगर तू अभी ये नहीं करता जो सी की आवाज़ निकाली और बिस्मिल्लाह कह देता तो फरिश्ते तुझे आसमान में उठा लेते और लोग फिजिकली देखते तुझे आसमान, क्योंकि फरिश्ते जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास थे, इसकी दलील यह कि जिब्रील अलैहि सलाम आपके साथ थे और जिब्रील अलैहि सलाम जब अकेले नहीं होते हैं कहीं लश्कर और कहीं फरिश्ते आपके साथ चलते हैं तो फरिश्ते तुझे उठा लेते। इससे एक और बात पता चली कि जब किसी को ठोकर लगे, मार लगे, तकलीफ हो, जख्म आए, हाँ तो क्या पढ़ना चाहिए बिस्मिल्लाह, आवाज सी के बदले ये करना चाहिए, बोलते करते उसके बदले बिस्मिल्लाह, तो उससे क्या होता है अल्लाह का जिक्र करने से अल्लाह खुश होता है। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फरिश्ते आप किसी को उठा लेंगे, ये तो तलहा रज़ी अल्लाह उनके लिए स्पेशल था, लेकिन उसके बेनिफिट तो आज भी हमको मिलेंगे बिस्मिल्लाह पढ़ने की। लेकिन जाहिर सी बात है अच्छे, मैंने जैसा बार बार मैं कहता हूँ अच्छी आदतों को डालने में बहुत ट्रेनिंग लेना पड़ती, तो आप कभी मार लगे, जख्म हो, तो आप कोशिश कीजिए कि वो सी या ये वो ना निकले, अरे बाप अम्मा
बल्कि बिस्मिल्लाह निकले, लेकिन बहुत कोशिशों के बाद ही ये चीज़ हो सकती है, इतना आसान नहीं होता। बहरहाल तो कहा बिस्मिल्लाह कहते फरिश्ते तुझे उठा लेते। तारीख असाकिर में एक रिवायत है, उमर रजी अल्लाह फरमाते और कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ऐ तल्हा, ये जिब्रील तुझे सलाम कहते हैं और तुझे ये कहते हैं कि मैं क़यामत की हौलनाकियों में तेरे साथ रहूंगा यहाँ तक कि तुझे इनसे नजात दिलवा दूंगा। क़यामत की जो हौलनाकियाँ हैं वो सबको उससे गुजरना है ना। पुल सिरात में से कौन सा इंसान बचेगा? सबको गुजरना। और हम जानते हैं पुल सिरात जहन्नुम के ऊपर है, पुल है वो, सिरात खुद एक रास्ता है, ठीक है, वो जहन्नुम के ऊपर है और तलवार से ज़्यादा तेज़ है, बाल से ज़्यादा बारीक है और उस पर हुक्स भी है, हुक्स है। कुछ लोग उसमें अटकते जाएंगे और उनके आज़ा कट के नीचे गिरते जाएंगे, रिवायत में आता है। कुछ लोग बिजली की रफ्तार से गुजर जाएंगे, कुछ लोग अटकते अटकते कटते कटते जहन्नुम में गिरेंगे, कुछ लोग कैसे ना कैसे गुजर जाएंगे जख्म खाते हुए। लेकिन वो हौलनाकियाँ बहुत हैं, हौलनाकियाँ उसमें से ये भी एक है। तो जिब्रील ने फरमाया कि मैं तेरे साथ रहूँगा और तुझे उन हौलनाकियों से बचाऊंगा। इसी तरह एक और रिवायत है, जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते और कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और कहा, ओहद के दिन तलहा के अलावा मेरा किसी ने जो जम के साथ ना दिया वो मुझे शर से अपनी हथेली के जरिए बचाते थे। इसी तरह एक रिवायत है मुस्नद अबू याला की, जिसको ये चीज़ पसंद आती है कि वो एक ऐसे शख्स को देखे जो रुए ज़मीन पर चलता फिरता हो, ठीक है, जो रुए ज़मीन पर चलता है और इसने अपनी बाजी पूरी कर ली है तो वो तलहा है। इसी तरह जो है एक और रिवायत में अल्फाज है, तलहा जन्नती है, जो कि मशहूर और मारूफ रिवायत है, 10 जन्नती लोगों के आपने नाम लिए, अशरा मुबशरा, उसमें का ये लफ्ज़ है। इसी तरह एक और रिवायत में आता है, सहाबी ने शिकवा किया तलहा रजी अल्लाह उनका, तो आपने फरमाया क्या तू एक ऐसे शख्स का शिकवा करता है जिसने जन्नत अपने लिए वाजिब कर ली है, वाजिब कर ली यानी तलहा ने, शिकवा मत करो इनके बारे में, जन्नत वाजिब कर चुके अपने आप पर। इसी तरह हाकिम में इनकी एक रिवायत है और हदीस के अल्फाज ये हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग उहद में मेरा नाम तलहा अल खैर रखा। जंग उहद में अल्लाह के रसूल ने इनका नाम क्या रखा? तलहा अल खैर नाम रखा। और फिर कहते हैं गजवाए अशरा में मेरा नाम तलहा अल फयाज रखा और गजवा हुनैन में आपने मेरा नाम तलहा अल जवाद रखा। तो गोया इनके जितने भी चार लकब है चारों के चारों अल्लाह के रसूल के, तलहा अल खैर, तलहा अल फयाज, तलहा अल जवाद और जिंदा शहीद, इतने लकब अल्लाह के रसूल ने खुद इनको टाइटल्स अपनी तरफ से दिए। और लकब किसी को दिया जाना एजाज होता है, पता है ना आपको, जैसा बादशाह बड़े बड़े लोग अपने वजीरों को, अच्छा काम करने वालों को टाइटल्स दिया करते थे, टाइटल्स दिया करते थे, और उन टाइटल्स का असर क्या होता है, क्या होता है, लोग उनको नस्ल दर नस्ल, पीढ़ी दर पीढ़ी, सदियों दर सदियों इस्तेमाल करते हैं कि हमारे खानदान ने फलां को ये टाइटल मिला था, है ना। जैसा कि मुगलों के दौर में टाइटल मिलते थे, है ना, मिर्ज़ा, एक रिस्पेक्टफुल पर्सन एक उसको मिलता, तो आज भी मिर्ज़ा मुस्लिम भी होते हैं, नॉन मुस्लिम भी होते हैं, ये टाइटल्स थे एक्चुअली, सरनेम्स नहीं थे। तो ये टाइटल जब मिल गया तो खानदान और नस्लों तक लोग आके आज भी बोलेंगे आप कैसे क्या मिर्ज़ा, तो हमारे फुला ऐसे थे। अब ये बात कम से कम भी होंगी तो 300 साल पुरानी होंगी। तो देखिए आप टाइटल्स को लोग सदियों दर सदियों इस्तेमाल करते हैं। टाइटल देने वाला कौन था भाई? हमारे फलाह को प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला। अब ये किस्सा कब तक चलेगा मालूम आपको? उनको भूल जाएंगे, वो दुनिया से चले जाएंगे, 100, 200, 500 साल बोलेंगे हमारे नस्लों में एक थे, हमारे कोई तो भी दादा प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला था, होता है नहीं। तो टाइटल एक तो दिया जाता है तो बड़ी बात होती है, टाइटल देने वाला कौन है फिर उससे बड़ी बात होती है। एक आम आदमी ने अवार्ड दिया तो भाई ऐसे ही मिला, यानी उनको चीफ मिनिस्टर की तरफ से अवार्ड मिला फिर वो बड़ा होगा, उनको जो है प्राइम मिनिस्टर की तरफ से अवार्ड मिला वो बड़ा होगा, उनको प्रेसिडेंट की तरफ से अवार्ड मिला वो बड़ा होगा, उनको यूनेस्को की तरफ से अवार्ड मिला, उनको यूनाइटेड नेशंस की तरफ से अवार्ड मिला, उनको फलां मिला, उनको, समझ रहे ना आप। तो देने वाली शख्सियत ही माना रखती है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चार चार लखब, मामूली नहीं, चार चार लखब, चार अलग अलग वाक़ों की, ठीक है। तलहा अल खैर, तलहा अल जवाद, तलहा अल फयाज़ और जिंदा शहीद, ये तमाम अलकाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपको अता करदा थे, याद रखें। आइए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह जो है तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह ने एक मारूफ और मशहूर ताजिर भी थे, याद रखिए, बिजनेसमैन, आप बड़े मारूफ और मशहूर बिजनेसमैन भी थे, याद रखिए आप। मतलब सहाबा वगैरह की अगर आप जिंदगी देखें तो दिन के अगर शहसवार हैं तो रात के आबिद है, याद रखिए, जैसा कि किसी ने रहबानियत इख्तियार कर ली तो रात में अल्लाह की इबादत करते हैं, दिन में शहसवार भी हैं।
मतलब इस्लाम ये नहीं कहता कि आप दीन पे चल रहे हैं, दीन पे लगे हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप काम धंधा वगैरह सब छोड़ दो, दुनिया छोड़ दो, दुनिया से मुंह मोड़ लो। नहीं, इस्लाम ये दीन है कि आप सब कुछ कर सकते हैं जो जो हलाल है। तो ये एक बिजनेसमैन थे, रिनोन्ड बिजनेसमैन थे, नोन बिजनेसमैन थे, मशहूर बिजनेसमैन थे और बहुत फयाज थे, बहुत खर्च करते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो खर्च करते रहे, आइए कितना खर्च करते थे। एक वाकया इनका सुनते हैं, वाकया इस तरह से कि ताजिर थे और एक बार इनका एक काफिला यमन से आया जो बहुत मुफीद साबित हुआ, मतलब खुद नहीं गए थे, इतने बड़े एंटरप्रेन्योर थे कि लोग और कोई बिजनेस चलाता था, काफिला वापस आया, बिजनेस के अकाउंट्स हुए तो 7 लाख दिरहम का बेनिफिट हुआ। कितना हुआ? 7 लाख दिरहम फायदे में रहे एक सफर में खाली यमन की। ताजिर थे, बहुत बड़े ताजिर थे, 7 लाख का मुनाफा हुआ। अब जब 7 लाख आ गए तो परेशान हुए, इनके बीवी ने कहा कि मैं आपको परेशान देख रही हूं, कि मेरे से तो कोई खता नहीं हो गई, तो बाद में ऐसी कर दी, आप चिड़ गए जिससे, या ऐसा ऐसा ऐसा। तो नहीं, कहा नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, तुम तो बहुत सलीका शार, बहुत अच्छी बीवी हो, तुमसे मैं नाराज नहीं हूं, तुम्हारी वजह से परेशान। फिर कहा क्यों? कहा परेशान इसलिए हूं कि 7 लाख दिरहम मेरे घर में रहेंगे तो मैं सुकून से कैसे रह सकता। नहीं, ये पैसों के चोरी होने के डर की परेशानी नहीं थी, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की अलामत थी कि 7 लाख मैं क्यों रखूं और कैसे रखूं अपने घर के अंदर। बीवी क्या बोलती है सुनिए। तो आपने फरमाया, कहा कि बीवी ने ये सुनकर मुस्कुराते हुए कहा कि भला गम किस चीज का, रात सो जाओ, सुबह उठना, अपने गरीब रिश्तेदारों में कल खर्च कर देना ले जाकर। कहा बहुत अच्छा मशवरा। फजर पड़ी, फजर पड़ते ही निकले, थैलियों में पैसा भरा, अपने गरीब रिश्तेदारों के पास गए और रिवायत में आता उस एक दिन में ही पूरा पैसा खर्च किया और फिर घर वापस आ गए और बहुत खुश थे। बीवी ने कहा कि बहुत खुश नजर आ रहे हो, कहाँ वो पैसा मैंने खर्च करके आ गया। ये वाक़ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का था। उसके बाद ही कुछ रिवायतों में आता है कि तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के रसूल ने ये लक़ब दिया, तलहा अल खैर, तलहा अल जवाद, बहुत खर्च करने वाला और जिसके ज़रिए खैर आता है खर्च कर। एक मरतबा एक शख्स आया और कहा मुझे 3 लाख दिरहम की ज़रूरत है। कितने? 3 लाख। और मैंने सुना है कि आप बड़े रहम दिल हैं, उम्मीद करता हूँ आप मेरे पर रहम दिली करेंगे और मुझे देंगे। तो वो कहते हैं तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु, पहली बार किसी ने मुझे ऐसे अल्फाज अदा किए, मैं वैसा आदमी नहीं हूँ भाई जैसे तुम बोल रहे हो रहम दिल, ऐसा कुछ भी नहीं हूँ, पहली बार किसी ने मेरे लिए अल्फाज अदा किए हैं, लेकिन चलो अब तुमने ये कर ही दिया है तो मैं, मेरे पास एक प्लॉट है, पैसा तो नहीं है लेकिन मैं एक बात बता दूँ, ये वो ज़माना था जब लोग यूं ही नहीं मांगते थे, आज लागू मत कर दीजिए वरना आप एक ही दिन में खल्लाश हो जाएंगे। वो ज़माने में लोग मांगने को बिल्कुल पसंद नहीं करते थे क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दिया था, जो बग़ैर ज़रूरत के मांगेगा रोज़े क़यामत बग़ैर गोश्त के चेहरे के साथ अल्लाह के सामने हाजिर होगा। मांगना हो तो सिर्फ उतना मांगना कि एक टाइम का खाना हो जाए, अगले की तैयारी नहीं कर सकते। आज लोगों ने भिखारीपन को बिजनेस बना दिया है, सालों साल नहीं नस्लों नस्लों का स्टॉक करके रखा हुआ है। तो ये जेन्युइन लोग थे, जब ये गवाही मांगते तो जेन्युइन गवाहियां होती, जब शहादतें मांगते जेन्युइन शहादतें होती, जब माल मांगते भिखारी हो जाते फकीर होते तो जेन्युइन मांगते थे। तो कहा तेरी जरूरत तो है लेकिन मेरे पास नहीं है। हाँ, उस्मान इब्ने अफ्फान का एक प्लॉट जो उन्होंने मुझे दिया था मेरे पास है, 3 लाख दिरहम कॉस्ट है। तो उसने कहा मैं क्या करूंगा इसका प्लॉट का, मुझे तो पैसे की जरूरत है। आपने वो प्लॉट को बेच दिया और उसको 3 लाख दिरहम जो है दे दिए और ये उसको सदका किया था, आपने उधार नहीं दिए थे। इतना खर्च करने वाले, बहुत ज्यादा फयाज थे, बहुत ज्यादा खर्च करते। उम्मातुल मोमिनीन को हर साल एक एक माँ को 10,000 दिरहम से ज्यादा तोहफे में दिया करते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद। ठीक, इसी तरह लोगों की कर्ज उतार दिया करते थे, बहुत माल खर्च करते थे, माल खर्च करने में बहुत आगे थे। याद रखिए कई सिफतें बहरहाल इनकी आती है। आइए चंद बातें फिर और उनके ताल्लुक से देखते हैं कि तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको जन्नत की बशारत दी। तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रूह ज़मीन पर अगर किसी जिंदा इंसान को शहीद को चलते हुए देखना चाहते हो जिंदा शहीद तो वो तलहा है। कि तलहा बिन उबैदुल्लाह बहुत मशहूर और मारूफ ताजिर थे, याद रखिए। इसी तरह तलहा बिन उबैदुल्लाह याद रखिए अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के खानदान से याद रखिए थे, और इनकी बेटी उम्मे कुलसुम से आपने निकाह भी किया तो दामाद भी थे, या अबूबकर सिद्दीक के दामाद भी थे याद रखिए। इसी तरह जो है
طلحہ بن عبیداللہ نے جنگی احد کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں اپنے جسم پر 70 سے زیادہ تیر نیزے اور تلواروں کے زخم کھائے تھے۔ طلحہ بن عبیداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں اپنا ایک ہاتھ ان کا ہمیشہ کے لیے ڈیڈ اور شل ہو گیا تھا۔ اسی طرح جو ہے طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ بہت ہی سخی سمجھتے نا، مال خرچ کرنے والے انسان تھے۔ اسی طرح جو ہے پہلے مرحلے میں ایمان لانے والوں میں سے بہرحال یہ ایک تھے۔ تو ان کی زندگی سے جو کنکلوژن ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے، پہلا کہ یہ بہت ہی زیادہ ہوشیار اور دانا انسان تھے، اس لیے کہ اسلام ایک ایسی چیز ہے جس سے ایک بیوقوفی دور رہ سکتا ہے۔ پہلے جھٹکے میں کچھ لوگ ہوتے، دیکھیے ایک آفر آیا، آپ شک کر رہے ہیں آفر، آپ جھٹلا رہے آفر، آپ یقین نہیں کر رہے آفر، اور تب ایک آدمی نے کہا میں خریدتا ہوں اس کو۔ اب 10 سال بعد آپ کو پتا چل رہا ہے آپ بھی لائن میں لگے ہوئے لینے کے لیے، آپ نمبر لگائے تو بھی نہیں ملتی وہ چیز، سمجھ لیجیے۔ تب آپ بولتے یار وہ ہوشیار تھا یار، 10 سال پہلے جب سب ٹھکرا رہے تھے تب لے لیا اس نے، لاکھوں روپیہ خرچ کر دیا، ہم بیوقوف کو ایسا پلاٹ نہیں لیے، انہیں لے لیا آج کروڑوں کا پلاٹ ہو گیا۔ ہوتا ہے نا فرض، ہوشیار تھے۔ اسلام جیسی نعمت سے ہوشیار لوگ دور نہیں رہ سکتے، یاد رکھیے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور عمر بن عاص رضی اللہ عنہ اسلام قبول کرنے مدینے آئے تھے مکہ سے، تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا تھا، میں وہی تو سوچ رہا تھا کہ اتنے ہوشیار لوگ اتنے دن تک اسلام سے دور کیسے رہ سکتے، اتنے ہوشیار خالد، اتنا ہوشیار عمر بن عاص، بہت ہوشیار، بہت ڈپلومیٹک انسان، اور خالد بن ولید بہت جنگجو، تم جیسے ہوشیار لوگ پیچھے کیسے رہ سکتے۔ یہ نعمت سے عام آدمی پیچھے نہ رہتا، یاد رکھیے ہوشیار لوگ ہوشیار تھے، اس لیے سب سے اول درجے میں حق کو قبول کر لیا۔ دوسرا، بہت بہادر تھے، حق کے لیے پیچھے نہیں ہٹے کچھ بھی برداشت کرنے میں دنیا میں۔ تیسرا، بہت ہوشیار تھے دنیاوی معاملات میں بھی، کہ ایک ماہر اور مشہور تاجر تھے، بزنس مین تھے۔ اسی کے ساتھ ساتھ مال خرچ کرنے کا اللہ نے جذبہ دے رکھا تھا، یاد رکھیے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے مال کے باوجود آپ کی ایک صفت جو روایتوں میں آتی ہے، بہت عاجز رہنا پسند کرتے تھے، سادہ کھانا پسند کرتے تھے، سادے کپڑے، سادہ کھانا کھانا یہ آپ کو پسند تھا، مطلب مال ہونے کے باوجود بھی سمپل لائف سٹائل گزارتے تھے۔ اور ایک آدمی کے پاس مال ہوتے ہوئے بری زندگی گزارے پسندیدہ نہیں۔ اللہ کے رسول نے جب کہا، ایک شخص کو دیکھا بال خراب، کپڑے پھٹے ہوئے، تو کہا اس کی مدد کرو، اس نے کہا اللہ کے رسول میرا تو یہاں ایک باغ ہے، وہاں ایک باغ ہے، وہاں ایک باغ ہے، تو کہا اللہ جب کچھ دیتا ہے تو اس کا اثر جسم پہ دیکھنا پسند کرتا ہے۔ تو مال ہوتے ہوئے گھٹیا زندگی گزارنا اچھی بات نہیں، مال ہوتے ہوئے سادگی اختیار کرنا یہ پسندیدہ بات ہے، اور مال ہوتے ہوئے اپنی نفس پہ خرچ کرنا یہ بھی پسندیدہ بات ہے۔ مال ہوتے ہوئے اسراف کرنا پسندیدہ بات نہیں ہے، اور مال نہیں ہوتے ہوئے بھی اسراف کرنا، چونکہ لوگ ادھار لے کے بھی کرتے ہیں، یہ بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ تو بائی چوائس کو انسان، تو اب طلحہ رضی اللہ بائی چوائس سادگی کو اختیار کرتے تھے، تو سادہ رہتے تھے، سادہ کھاتے تھے، اور اس وجہ سے آپ کافی نون تھے غریب لوگوں میں اور امیروں میں، کہ سادہ رہنے والا انسان ہے۔ یہ ساری آپ کی خصوصیتیں تھیں، یاد رکھیے۔ اسی طرح جو ہے آپ کی وفات کے تعلق سے جو بات ہمیں ملتی وہ یہ ہے کہ آپ نے چاروں خلفائے راشدین کا دور پایا، اس میں بھی آپ نے بہت سارے کام کیے، چاروں کے ہاتھ پہ آپ نے بیعت کیا، یاد رکھیے، مطلب ان کو خلیفہ مانا اپنا۔ اور اس کے بعد یاد رکھیے جنگ جمل میں ایک دھوکے کے ذریعے، جس کو کہیں گے کہ دھوکہ ہوا ان کے ساتھ، اور اس میں جو ہے آپ شہید کر دیے گئے، یاد رکھیے، جنگ جمل کے اندر آپ شامل تھے، شریک تھے، یاد رکھیے، لیکن دھوکہ ہوا، اور دھوکے سے جو کچھ صحابہ شہید کیے گئے ان میں آپ بھی شامل تھے۔ آپ کو جو ہے بصرہ میں جو ہے دفن کیا گیا، عراق کے شہر بصرہ میں آپ کا انتقال ہوا تھا، اور آپ کو وہاں دفن کیا گیا۔ جب آپ کا انتقال ہوا تو آپ کی عمر 63 ایئرس تھی، 63 سال کی، یاد رکھیے، عمر تھی 63 ایئرز عمر تھی، اور آپ نے 38 حدیثیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کی۔ 38 نریشنس ہیں یا ٹریڈیشنس ہیں جو آپ نے، مطلب روایتیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس کو کہیں گے ہم تک پہنچائی، یاد رکھیں۔ تو یہ بہت ہی مختصر سا میں نے طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ عنہ کی زندگی اور سیرت آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی، تاکہ ہم لوگ ان سیرتوں کو سنیں، ان کو سمجھیں، ان کو پڑھیں، اور ان کی زندگیاں دیکھیں، اور اپنی نفوس کو بھی ویسا پاکیزہ کریں، تاکہ ہم بھی جو ہے جب ان کے نقش قدم پر چلیں گے، ظاہر سی بات ہے، اور انسان کی فطرت بھی ہے، جو چیز کو دیکھتا ہے، جو چیز کو پڑھتا ہے، اس جیسا کرنا چاہتا ہے۔ آپ دیکھیں آج کل آپ کے بچے وغیرہ ٹی وی دیکھتے ہیں یا کارٹون دیکھتے ہیں، تو کارٹون جیسے کیریکٹر، ٹی وی کیریکٹر جیسا اپنے آپ کو کرنا چاہتے ہیں نا، کپڑے ویسا امیٹ کرتے ہیں، بات ویسا، اسٹائل ویسا، بال ویسے، تو یہ شخصیتیں ویسی ہے۔ لیکن چونکہ آج ہم پڑھتے نہیں، ان کی زندگی جانتے نہیں ہیں، جاننے کی کوشش نہیں کرتے ہیں، ان کا دور دورہ نہیں ہے، یہ ہمارے زبانوں پہ الفاظ سنتے نہیں ہیں، جس کے نتیجے میں جو ہے کیا ہوتا ہے، بچوں میں وہ جذبہ، وہ قربانی، وہ ایثار،
وہ تمام صفتیں آتی نہیں ہیں، تو لہٰذا ہم اس کو عام کریں۔ اور اسی کی کڑی میں میں نے سوچا چند جھلکیاں ایک شخص کی زندگی کی ایک گھنٹے میں میں کیا دے سکتا ہوں، لیکن کوشش کی کہ میں دوں تاکہ ان جھلکیوں سے ہم موٹیویٹ ہو ایٹ لیسٹ، اور ہم صحیح چیز کی طرف بڑھیں اور ان نفوس ان زندگیوں کو دیکھیں۔ یہ وہ پاک باز زندگیاں تھیں جن کے تعلق سے اللہ نے قرآن بیان کیا، صحابہ اور صحابیات کی زندگیاں، یہ اللہ سے راضی تھے اور اللہ ان سے راضی تھا۔ یاد رکھیں، اور صحابہ کی خصوصیت آپ کو بتاؤں، وہ سورہ فتح کا مطالعہ کریں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا صحابہ وہ جماعت تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی چن لیا تھا اپنے نبی کے لیے، اسی لیے فرمایا کہ ہم نے ان کی مثال تورات میں دی تھی اور انجیل میں دی تھی۔ قرآن میں کہا اللہ نے ہم نے صحابہ کی مثال تورات اور انجیل میں دی تھی، تو جو دنیا میں آئے نہیں اگر ان کی مثال اس سے پہلے دی جاتی ہے تو اس کا مطلب وہ چوزن ون تھے، وہ اللہ کے چنندہ لوگ تھے۔ یاد رکھیں، تو ان کی زندگیاں، ان کی نفوس ہم کو خود پڑھنے کی ضرورت ہے۔ ابھی تو ہمارے گھروں کا حال یہ ہے کہ ایسی کتابیں ہمارے پاس نہیں جو سیرت کا کچھ بتاتی ہو، ابھی تو فرائض کا ہی معاملہ ایسا ہے کہ وہ ہمیں نہیں مانتا، اب یہ تو سب صحابہ وغیرہ ایک، اور اس کے بعد ان کی زندگیاں ہم لیں، بچوں کو پڑھ کر سنائیں، بچوں کو سمجھائے تاکہ وہ بھی اپنے آپ کو اس میں ڈھالے۔ اس لیے کہ ابن آدم جن چیزوں کو دیکھتا ہے سنتا ہے ویسے ہی کرنا چاہتا ہے، تو یہ وہ زندگیاں تھیں، اور اسی سلسلے میں میں نے یہ کڑی رکھی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تو اور بھی اشرا مبشرہ میں جو کڑیاں ہیں وہ بھی انشاءاللہ عزیز ہم جو ہے دیکھیں گے، جس میں 10 لوگ تھے، ان میں سے ہم نے طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہ دیکھا، اور بھی دیگر چیزیں انشاءاللہ عزیز آنے والے وقت میں میں آپ کے سامنے رکھنے کی بہرحال کوشش کروں گا۔ اسی پہ اپنی بات کو میں ختم کروں گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم تمام کو جو کچھ کہا سنا گیا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہم تمام کے لیے جو ہے یہ جو پاک باز زندگیاں تھیں لوگوں کی جو گزرے، جو تیرے ایسے بندے تھے جن سے تو راضی تھا، ان جیسے یا ان جیسا بننے کی ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں جو ہے اپنی کتاب و سنت کا علم حاصل کرنا، اس پہ عمل کرنا آسان کریں۔ جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے۔ خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ کوئی بات اس درس سے نہ سمجھیے یا آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ لیں۔بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ جی، کسی نے ایک اچھا سوال کیا کہ صحابہ اور صحابیت کی سیرت کا مطالعہ کیوں کا ضروری ہے، کیا صرف قرآن حدیث ہمارے لیے کافی نہیں؟ مطلب وہ کہہ رہے کہ جب قرآن حدیث ہے تو صحابہ کی زندگی کا مطالعہ کیوں کریں؟ دیکھیں، صحابہ کی زندگی کا مطالعہ آپ اس لیے کریں کہ یہ وہ پاک باز نفوس تھے، یہ وہ پاک باز جانی تھی، یہ وہ ایک پاک دل تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے لیے خاص چنا تھا، جن کی پیشن گوئی تورات اور انجیل میں کر دی گئی تھی کہ آخری نبی کو اس کے صحابہ ملیں گے اور وہ کون ہوں گے۔ تو یہ چوزن پیپل تھے، پلس یہ وہ جنریشن تھی جو جنریشن وسیلہ ہے دین کو ہم تک پہنچانے میں۔ قرآن ہم تک پہنچا تو کیسے پہنچا؟ صحابہ کی وسیلے سے، سمجھ رہے بات؟ یہ وہ جنریشن اور کڑی ہے جو قرآن و سنت کو پوری ہمارے تک جوڑ کے رکھتی ہے، وہ کڑی ہے۔ تھرڈ، یہ وہ جنریشن تھی، وہ جو نسل تھی جس کی زبان میں قرآن اترا، تو یہ سب سے زیادہ جانتے تھے قرآن حدیث کو۔ یہ وہ لوگ تھے کبھی کبھار جن کے وجہ سے قرآن اترا، پانی نہیں تھا تو تیمم کی آیت آ رہی، کہ تیمم کا معنی طریقہ یہ ہے، ٹھیک ہے، شراب کے تعلق سے، حرمت کے تعلق سے سوال ہو رہا ہے تو پھر آیت آ رہی۔ تو یہ وہ لوگ تھے، یاد ہے، یہ وہ لوگ تھے جو اس زبان کی، جو قرآن کی زبانیں بولتے تھے، کیونکہ انہیں کی زبان میں قرآن آیا تھا۔ تو لہٰذا ان کے لائف سے ہم کو پریکٹیکلی قرآن پہ عمل کیسا کرنا ہے وہ ملتا ہے، پریکٹیکل ایشوز کیسے وہ ملتا ہے۔ ورنہ لوگوں نے، اللہ رحم کریں، قرآن اور حدیث کے حوالوں سے تو اپنے شرک اور بدعت کو بھی ثابت کر دیا، لیکن صحابہ کی لائف جب آپ دیکھیں گے تو یہ کٹر کا کام کرتی، ہر برائی کو دین کے اندر جو شامل کی گئی اس کو بازو کر دیتی ہے۔ کوئی بھی ایک چیز لے لیجیے آپ، ہم اس کو آزما کے دیکھ لیتے ہیں صحابہ کے اس سے، اور آپ نتیجے تک پہنچ جائیں گے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کو نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، چونکہ وہ اتنے اعلیٰ مقام تک پہنچ جاتے، اللہ کو پہچان لیتے ہیں تو نماز ان سے ساکت ہو جاتی ہے، مطلب ان کو نماز ان سے معاف ہو جاتی ہے۔ ایسے مسلمان لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے بڑے مرشد ہیں، پیر ہیں، کبھی نماز نہیں پڑھتے۔ چلیے آئیے، وہ قرآن کی دلیل بھی دیتے ہیں کہ نماز جب تک پڑھو جب تک کہ تمہیں یقین نہ آ جائے۔ تو یقین بولے، اب ہم کو یقین آ گیا اللہ کا، اس لیے ہمارے بڑے نماز نہیں پڑھتے، ہم کو بھی یقین نہیں ہے اس لیے ہم عام مسلمان پڑھتے رہتے ہیں۔ تو آئیے، اللہ کی کتاب کا حوالہ دے دیا انہوں نے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں بولے، ان کی زندگی یہاں نہیں لی جائیں گی، چونکہ آپ تو پریکٹیکل نمونہ بتانے کے لیے۔
صحابہ میں سے وہ کون تھے جو یقین تک پہنچ گئے تھے؟ اور وہ صدیق بھی نہیں پہنچے, آخر وقت نماز پڑھتے رہے. عمر ابن خطاب, تو دیکھ یہ کٹ ہو گیا کہ یہ اس کی اپنی منمانی اور قرآن کی اپنی تفسیر ہے, سمجھا؟ تو صحابہ کی زندگی یہ پریکٹیکل نمونہ ہے, اس کو آپ دیکھیں گے تو وہ کٹر کا کام کرتی اور ہر برائی کو نکال کے دین سے پھینک دیتی. اسی لیے ہم کہتے ہیں قرآن و حدیث علی فہم الصحابہ, صحابہ کی سمجھ پر. چونکہ یہ جنریشن کو اگر نکال دیا جائے تو قرآن حدیث کا بھی بہت سارا ٹیکسٹ بے معنی رہے گا آپ اور ہم سمجھ نہیں پائیں گے, چونکہ وہ لوگ تو جو پریکٹیکلی دیکھا کیا پوچھا سمجھا اور ان کی غلطیوں پر ان کی اصلاح کی, ان کی نصیحت کے لیے قرآن اترا. تو لہٰذا ان کی زندگیوں کو جاننا بے حد ہمارے اور آپ کے لیے ضروری. یاد رکھیے, کسی نے ایک سوال کیا کہ آپ نے جو طلحہ رضی اللہ عنہ کی سیرت بیان کی ہے وہ کون سی کتاب سے تھی, کتاب کا نام تصنیف بتائی. دیکھیے میں نے کئی کتابوں کا مطالعہ کیا, چار پانچ کتابیں ہیں. آپ کبھی آفس کال کر لیں تو عالم صاحب بتا دیں گے, ان تمام سے آپ لے سکتے ہیں. اشرح مبشرہ جو ہم بس مشہور ہے طالب ہاشمی صاحب کی وہ ہے, اس کے علاوہ جو ہے اور بھی محمود احمد غزنفر صاحب کی کتاب ہے اشرح مبشرہ, اس کے علاوہ جو ہے محمد توفیق صاحب کی ایک اشرح مبشرہ, اس میں سے لے سکتے ہیں. یا پھر عام کتابیں جس میں صحابہ کی زندگی اور ان میں یہ زندگی ابھی, تو میں نے کئی کتابوں کو ریفر کر کے یہ سارے پوائنٹس آپ کے سامنے بہرحال رکھے تھے. آپ نے جیسے بتائے طلحہ رضی اللہ عنہ شہید ہوئے تو ان کے ساتھ کچھ دھوکا ہوا تھا, تو وہ کیا تھا سر؟ بھائی نے سوال کیا کہ طلحہ رضی اللہ عنہ کا جو وفات کی میں نے بات کی, شہید ہوئے تو دھوکے سے وہ معاملہ کیا تھا؟ دیکھیے وہ جنگ جمل کا معاملہ تھا, کبھی انشاءاللہ موقع رہا تو چونکہ ایک بڑا تاریخ کا امت مسلمہ کا خاص طور سے ایک ایسا چیپٹر ہے یہ جنگ جمل اور جنگ صفین, دو جنگیں کہ جتنے صحابہ کی اموات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زمانے میں اور خلفاء راشدین کے دور میں نہیں ہوئے, اتنے صرف ان دو جنگوں میں ہوئے کہ میں سمجھتا ہوں صرف جنگ جمل میں 7,000 سے زیادہ صحابہ شہید کیے گئے, مور دین 7,000, بہت بڑی تعداد. بہرحال اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے یہ کیا معاملہ تھا, میں اس ایک چھوٹے سے اس میں نہیں سمجھا پاؤں گا. پلس یہ دو جنگیں جو ہے امت میں ایک بہت بڑے اختلاف کی وجہ ہے, اور دو بڑے فرقے جو امت کے بنے سنی اور شیعہ, اس کی وجوہات میں سے یہ بھی وجہ ہے. تو پھر کبھی انشاءاللہ موقع رہا تو ہم کبھی اس کو دیکھیں گے کہ وہ شہادت کیا تھی اور وہ جنگ انشاءاللہ جس کیا تھی. اسی پہ اپنی بات کو ہم ختم کریں گے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.